है। बाकी फिटिंग अगर आपने चेक कर ही लिया तो एक बार इसके थोड़ा म्यूजिक एक्सपीरियंस जो है वो भी चेक करके देख लेते हैं। प्यार इतना ज्यादा दिया कि वो रोने लगी, मानसिक संतुलन अपना खोने लगी, पहले गंदा किया फिर ਤੇ ਗੁੱਚੀ ਦਾ ਬੈਲਟ ਤੂੰ ਪਾਇਆ, ਜੱਟਾਂ ਨੇ ਕੋੜਤਾ ਨਵਾਂ ਸਵਾਇਆ ਵੇ ਅਲੱਗੀ ਟੌਰ ਹੁੰਦੀ ਸਾਡੀ। ਪੈ ਗਈਆਂ ਸ਼ਾਮਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਯਾਦ ਤੇਰੀ ਨੇ ਆ ਜਾਣਾ। आए जो तेरी यादें रुक रुक चले सांस। ओके गाइज, आई होप आपको समझ आ गया होगा कि किस तरीके का साउंड आ रहा है। मैं अगर अपना थोड़ा सा एक्सपीरियंस बताऊं तो देखो 11 mm के ड्राइवर्स आपको यहाँ पे मिल रहे हैं एंड 11 mm के ड्राइवर्स काफ़ी सही होते हैं। टू बी रियली ऑनेस्ट, साउंड इज़ एक्चुअली प्रीटी गुड। वोकल्स काफ़ी क्लियर हैं, ट्विटर्स काफ़ी क्लियर हैं, खास करके अगर आप ANC पे करते हैं, इवन अगर आप यहाँ पे आपका ट्रांसपेरेंट मोड के ऊपर भी इसको चलाते हैं तब भी आपको साउंड जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया जो है वो सुनने को मिलती है। दूसरी चीज़ मेरे को यहाँ पे लग रहा था कि यार बेस की कमी होने वाली है, क्योंकि देखो 1500, 1000, 2000 वाले जितने भी TWS होते हैं ना उनमें हमेशा मेरे को बेस लगता है कि यार थोड़ा सा कम है, बट यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है। बेस आपको एक अच्छा खासा लेवल का मिल रहा है। हाँ, बिल्कुल वो ताबड़ तोड़ वाला बेस जो है वो आपको नहीं मिलेगा, टू बी रियली ऑनेस्ट, मतलब एकदम दा दा दा, बट एक सूदिंग बेस, एक बढ़िया बेस और एक लाउड बेस जो है वो आपको यहाँ पे सुनने को मिल जाएगा। एंड ट्विटर्स में किसी भी तरीके की कमी मेरे को जो है वो यहाँ पे नहीं लगी। हर चीज़ काफ़ी एक्यूरेट, काफ़ी सही जो है वो आपको इन TWS में सुनने को मिल जाती है।